मुझे लगता है चाय के लिए कभी ना नहीं कहना चाहिए। चाय के साथ आप सिर्फ वक्त नहीं बांटते हो, अपने गम, खुशी के पल, मन की परेशानियां और दिल का बोझ भी बांट लेते हो। तो अगली बार कोई आपसे कहे चाय पियेंगे तो उसे मना मत कीजिएगा।
मुझे लगता है चाय के लिए कभी ना नहीं कहना चाहिए। चाय के साथ आप सिर्फ वक्त नहीं बांटते हो, अपने गम, खुशी के पल, मन की परेशानियां और दिल का बोझ भी बांट लेते हो। तो अगली बार कोई आपसे कहे चाय पियेंगे तो उसे मना मत कीजिएगा। मुझे लगता है चाय के लिए कभी ना नहीं कहना चाहिए। चाय के साथ आप सिर्फ वक्त नहीं बांटते हो, अपने गम, खुशी के पल, मन की परेशानियां और दिल का बोझ भी बांट लेते हो। तो अगली बार कोई आपसे कहे चाय पियेंगे तो उसे मना मत कीजिएगा। मुझे लगता है चाय के लिए कभी ना नहीं कहना चाहिए। चाय के साथ आप सिर्फ वक्त नहीं बांटते हो, अपने गम, खुशी के पल, मन की परेशानियां और दिल का बोझ भी बांट लेते हो। तो अगली बार कोई आपसे कहे चाय पियेंगे तो उसे मना मत कीजिएगा।